I declare your holy name. Yahusha HaMashiach, I declare your holy name. I declare the authority, the power, the majesty of your holy name. Hallelujah. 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 I declare your holy name, holy name, holy name. Yahusha, Yahusha HaMashiach. I declare your holy name. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus of Nazareth. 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 Thank you, Yahusha HaMashiach. Toda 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 Yahusha HaMashiach. Yahusha, King of Glory. Yahusha, King of Glory. Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach. Yahusha HaMashiach. Blessed be your name, Yahusha. Yahusha, Yahusha. Melech Olam, I bless your name. Melech Olam, Yahusha. Melech Olam, Yahusha. I bless your name. Melech Olam, Yahusha. I bless your name. Melech Olam, Yahusha. I bless your name, bless your name, bless your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glorify thy name. Glorify thy name. Thy name, glorify thy name, glorify thy name in all the earth. Holy Spirit, worthy are you. Holy Spirit, I exalt you. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be your name. Blessed be.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless your name, bless your name, bless your name. Bless your name, bless your name, bless your name. Bless your name, Lord, bless your name. Lord, bless you, tera dhanyavad karte hain. Teri stuti karte hain, teri stuti karte hain, teri stuti karte hain. Prabhu teri mahima karte hain. प्रभु हम तेरी महिमा करते हैं, महिमा करते हैं, महिमा करते हैं, महिमा करते हैं, तेरे नाम की महिमा करते हैं, तेरे नाम की महिमा करते हैं, तेरे नाम की महिमा करते हैं खुदावन। हालेलुया, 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 हालेलुया। तेरा धन्यवाद हो, धन्यवाद, धन्यवाद हो प्रभु, तेरा धन्यवाद, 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 धन्यवाद हो प्रभु। हम तेरी स्तुति करते हैं, स्तुति करते हैं, तेरी महिमा करते हैं प्रभु, तेरी महिमा करते हैं, महिमा करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, तेरे नाम की स्तुति करते हैं, तेरे नाम की स्तुति करते हैं, तेरे नाम की स्तुति करते हैं प्रभु, तेरे नाम की स्तुति करते हैं, तेरे नाम की स्तुति करते हैं प्रभु, तेरे नाम की स्तुति करते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया प्रभु, तेरा धन्यवाद, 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 धन्यवाद। हालेलुया, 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 हालेलुया। थैंक यू जीसस। थैंक यू जीसस। थैंक यू जीसस। प्रभु तेरा धन्यवाद हो, प्रभु तेरी महिमा हो, महिमा हो, महिमा हो, महिमा हो, महिमा हो, तेरी महिमा हो, महिमा हो, महिमा हो। हालेलुया, एक्सक्यूज मी, प्रभु तेरा धन्यवाद, तेरा धन्यवाद, धन्यवाद हो, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया, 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 हालेलुया।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। Thank you, Jesus. Lord, we bless your holy name. Lord, we magnify you. We glorify you. Lord, we come before your presence through the blood on the cross. Thank you, Father, that the blood of the Lamb is our atonement. Thank you, Father, because the blood of the Lamb is our access into your presence. Thank you, Lord, for the precious blood that is a cleansing. Thank you that you have not bought us with corruptible things such as silver and gold, but you did buy us with the precious blood of the Lamb. Thank you, Father, that we are no more aliens or strangers to the commonwealth of Israel. Thank you that the blood on the cross has demolished the middle wall of partition. And we who were far off, we who had never received mercy, we who were not even a people, but now through the blood of the cross, we have been wrought nigh, and we have become the treasure of God of Israel. We have become your perpetual possession because of the blood of Yahushua HaMashiach. So we give glory to the blood. We give glory to the precious blood. For you washed us in the blood. Hallelujah. Did you know that the word baptizo and baptismas, the root Greek word for baptism, if you study them, bapto, baptizo, baptismos, there are three different ways that this word is used. Two different forms of words and a noun. It means to immerse. And then the second meaning of the baptism is to dye. Just like you dye your gray color and make them brown or black, in the same fashion God dyes us in the blood of the Lamb. Hallelujah. He dyes us in the blood of the Lamb. Thank you, Father, for dyeing my soul and spirit and body in the blood. He who has been baptized into Christ has been baptized into his death. Hallelujah. We died with him. We were buried and we rose again with him. Therefore, we possess the new life. This new life you gave us. This new life now dwells in our mortal bodies. हालेलुया तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु हम तेरी महिमा करते हैं इस नए जीवन के लिए मेरी आस है तेरे उत्ते साम 31 है ये मेरी आस है तेरे उत्ते ऐ यहोवा बाबा खुदा मेरी आस है तेरे उत्ते ऐ यहोवा पाक खुदा कदे ना हो वण दे शर्मिंदा कदी ना हो वण दे शर्मिंदा पर सच्चाई नाल छुड़ा मेरी आस है तेरे उत्ते ऐ यहोवा पाक खुदा मेरे वल तू कन कर अपना मैनू छेती दे अरमान मेरे वल तू कन कर अपना मैनू छेती दे अरमान दीपना हो किला मेरा दीपना हो किला मेरा मेरी हो मजबूत चट्टान मेरी आस है तेरे उत्ते ओना ने लुक लुक के कीता मेरे ही जाल तेरा
लुक लुक के कीता मेरे लई जाल त्यार कड़ उस विचों तू है मेरा कड़ उस विचों तू है मेरा पक्का जोर ते मददगार मेरी आस है तेरे उते ऐ यहोवा पाक खुदा मेरी आस है तेरे उते ऐ यहोवा पाक खुदा मेरी आस है तेरे उते। प्रभु जी हम आपका धन्यवाद करते हैं, हम आपकी उपस्थिति में आते हैं प्रभु जी, उपवास के साथ आपके चेहरे को ढूंढते हैं, आपकी करुणा को ढूंढते हैं प्रभु जी, आपके अनुग्रह को ढूंढते हैं प्रभु। हमें अपने लहू से धोइए और शुद्ध कीजिए प्रभु। हम आपके लहू के सोते के नीचे आते हैं, आपके पवित्र खून के चश्मे के नीचे आते हैं। हालेलुया प्रभु, आपके पवित्र लहू के चश्मे के नीचे आते हैं, आपके पवित्र लहू की कुदरत से प्रभु जी हमें एक एक को शुद्ध कीजिए, अपने लहू के चश्मे से शुद्ध कीजिए प्रभु। आप अपने वचन के निर्मल जल से हमें धोते हो, यीशु मसीह के लहू से हमें धोते हो, अपने कलाम से हमें धोते हो प्रभु जी। हालेलुया हालेलुया प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं ताकि प्रभु हम आपके लायक बने, ताकि प्रभु हम आपके हजूर में ठहरे रहें। आपका वचन कहता है कौन यहोवा के तंबू में बसेगा, कौन यहोवा के पवित्र पहाड़ पे चढ़ेगा, कौन यहोवा के तंबू में बसेगा, कौन रात भर यहोवा का गुणानुवाद करेगा। वो जिसके होठों पे छल नहीं है, वो जिसके हाथ खून से सने नहीं है, वो जिसके पांव बुराई की ओर नहीं गए, वो जिसने अपना चित्त अपना मन चतुराई की ओर नहीं लगाया है, वो जिसके दिल में बदी नहीं है हालेलुया, जिसने विधवाओं के अनाथों के दुखियों और लाचारों के विरुद्ध में षड्यंत्र नहीं किया है, जिसने गरीबों पे करुणा और दया की है, वो यहोवा के पवित्र पहाड़ पे चढ़ेगा। हालेलुया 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 प्रभु तेरा धन्यवाद हो प्रभु तेरा धन्यवाद धन्यवाद हो प्रभु तेरा धन्यवाद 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 हो प्रभु जी। हम तेरे पवित्र खैमा में रुकना चाहते हैं, रात भर ठहरना चाहते हैं, दिन भर ठहरना चाहते हैं, तेरे खैमा में तेरी स्तुति करना चाहते हैं, तेरी आराधना करना चाहते हैं खुदावंद। खुदावंद हमारे पांव बुरे पथ पे ना चले, हमारे पांव सकरे मार्ग पे चले खुदावन, तंग फाटक में से हम प्रवेश करें, सकरे पथ पे चले खुदावन। हालेलुया कृपा कर खुदावन, कृपा कर खुदावन, तेरा धन्यवाद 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 प्रभु। हम अपने आप को तेरे आगे दीन करते हैं, दीन करते हैं खुदा, हमारे दिलों को अपने पवित्र रक्त से धोइए प्रभु जी। पवित्र आत्मा की नई मामूली हम ढूंढते हैं आज के दिन, पवित्र आत्मा का ताजा और नया अभिषेक प्रभु जी हमें कीजिए, ताजा और नया अभिषेक खुदावन मैं स्पिरिट ऑफ बोल्डनेस के लिए प्रार्थना करता हूँ, मेरा दिल भर दीजिए स्पिरिट ऑफ बोल्डनेस से प्रभु जी, पवित्र आत्मा से भरिए मुझे, पवित्र आत्मा से प्रभु जी मैं भरना चाहता हूँ, नई फीलिंग चाहता हूँ खुदावन, नया अभिषेक चाहता हूँ खुदावन अपने लिए प्रभु जी, लबरेज कीजिए पवित्र आत्मा से। हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्मा मेरे जीवन पर नियंत्रण कीजिए, पवित्र आत्मा मेरी सोल को भर दीजिए, मेरी स्पिरिट को भर दीजिए, पवित्र आत्मा मेरी कॉन्शियस को भर दीजिए, मेरी सब कॉन्शियस को भरिए पवित्र आत्मा, मेरे इमोशंस को
अपनी अधीनगी में ले लीजिए पवित्र आत्मा ने। हालेलुया। पवित्र आत्मा, मैं आपके चरणों में समर्पण करता हूँ, समर्पण करता हूँ पवित्र आत्मा, समर्पण करता हूँ। जितने लोग इस समय ऑनलाइन है खुदावन, इन सबको मैं आपके हजूर में लाता हूँ पवित्र आत्मा, आपकी सॉवरेनिटी के नीचे, पवित्र आत्मा आपके अधिकार के नीचे, पवित्र आत्मा आपके साये के नीचे लाता हूँ। होली स्पिरिट, होली स्पिरिट कम, पवित्र आत्मा आइए, हमें भरिए पवित्र आत्मा, नई कुवत दीजिए पवित्र आत्मा, नए अधिकार से, नई सामर्थ्य से भरिए पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मेरे दुश्मनों के सामने मेरे लिए मेज तैयार कीजिए। पवित्र आत्मा, मेरे शत्रुओं के सामने मेज बिछाइए पवित्र आत्मा। हालेलुया, यीशु मसीह के पवित्र आत्मा। धन्यवाद हो यीशु मसीह के पवित्र आत्मा, आपका धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो। पवित्र आत्मा आइए, पवित्र आत्मा आप आइए। हालेलुया, आपका धन्यवाद, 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 धन्यवाद। पवित्र आत्मा, जितने लोग इस समय वचन को सुन रहे हैं प्रभु जी, आपकी, आपके दास की आवाज़ को सुन रहे हैं प्रभु, इन्हें पवित्र आत्मा भरे इसी समय। पवित्र आत्मा एक एक के जीवन में काम कीजिए। पवित्र आत्मा पवित्रता का आत्मा है, पवित्र आत्मा सादगी का आत्मा है, पवित्र आत्मा सच्चाई का आत्मा है। हालेलुया, पवित्र आत्मा जी, हर तरह का छल कपट, हर तरह का वैर विरोध, हिंसा नफरत, खुदावन दूसरों को, टू लुक डाउन अपॉन अदर्स, हालेलुया, खुदावन इन चीजों को निकालें। खुदावन आप काम करें, खुदावन काम करें, काम करें, खुदावन, खुदावन काम करें, काम करें पवित्र आत्मा, काम करें पवित्र आत्मा। हालेलुया, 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 हालेलुया। होली स्पिरिट, पवित्र आत्मा की अग्नि भेजें। पवित्र आत्मा की अग्नि भेजें, अग्नि भेजें, अग्नि भेजें, पवित्र आत्मा की अग्नि भेजें, अग्नि भेजें। लॉर्ड सेंड द फ्रेश फायर ऑफ योर प्रेजेंस, फ्रेश फायर, फ्रेश फायर, फ्रेश फायर ऑफ योर प्रेजेंस, फ्रेश फायर ऑफ योर प्रेजेंस, फ्रेश फायर ऑफ योर प्रेजेंस। होली स्पिरिट, होली स्पिरिट इनंडेट अस, होली स्पिरिट सबमर्ज अस इनटू द अनॉइंटिंग। Let my soul soak in you. Let my spirit soak in you. Hallelujah. Let each and every one that is listening to this voice, Lord, let everyone come under your presence. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I bless your name. Lord, I give you glory, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I bless your name. Lord, I praise you, praise you, praise you, praise you, praise you. Gracious God of glory, I praise your name. Praise your name. Hallelujah. Lord, speak from your word to our hearts. In Jesus' name, amen. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. परमेश्वर के वचन में से मैं एक वचन पढ़ता हूँ, सुनिए आप और अपनी बाइबल खोलें, अगर इट्स पॉसिबल for you to open up your Bibles. I want you to open your Bibles.
And I would like you to turn to Proverbs, Niti Vachan. Punjabi mein kehte hain kahota. Proverb 29 chapter, verse number 2. Sune. When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked beareth rule, people mourn. Hallelujah. मैं प्रोवर्ब नीति वचन 28 की 12 भी पढ़ देता हूँ. When the righteous men do rejoice, there is great glory. But when the wicked rise, a man is hidden. 29 के 2 में लिखा है, जब परमेश्वर की ओर से खड़े किए गए धर्मी राजा लोग, धर्मी अधिकारी. प्रोवर्ब 29:2. नैना जी, नैना ढिल्लन जी, इट्स प्रोवर्ब 29 वर्स नंबर 2. जब परमेश्वर के धर्मी लोग रूल करते हैं, अधिकार में होते हैं, तब लोग आनंद से भर जाते हैं. जब दुष्ट लोग राज करते हैं तो लोग विलाप करने लगते हैं. ये बहुत बड़ी सच्चाई परमेश्वर के वचन में लिखी गई है. आपको मालूम, परमेश्वर ने जब बाबुल का बुर्ज बन रहा था, परमेश्वर ने पृथ्वी की कौमों को विसार दिया. अगर आप उत्पत्ति 10 अध्याय पढ़ेंगे, 70 ग्रुप ऑफ लोग को विसर, 70 ग्रुप ऑफ पीपल, जो शेम, हाम, यफेत, नू के तीन बेटों में से, 70 डिस्टिंक्ट जेनेटिक पूल्स, 70 सेपरेट फैमिलीज, वो यूनाइटेड निमरोद के साथ. और निमरोद एक सैटेनिक लीडर था. जेनेसिस 10 के 4 और 5 में लिखा है, निमरोद बिगेन टू बी अ माइटी हंटर बिफोर द लॉर्ड. वो बहुत क्रिप्टिक वचन है. हंटर किस चीज का हंटर? वो इंसानों की सोर का शिकार करने लगा. वहां पे वर्ड है बिगेन टू बी, हिब्रू में. अगर उस वर्ड को आप चेक करेंगे तो हिब्रू में वो वर्ड है खलाल, जिसका मतलब है सम काइंड ऑफ एपिजेनेटिक्स, सम काइंड ऑफ जेनेटिक म्यूटेशन. उसने अपने को जेनेटिकली मॉडिफाई कर लिया निमरोद ने, और उसने पृथ्वी की कौमों को अपने अपने अधीन किया, और वो परमेश्वर को चुनौती देने लगे. एक बुर्ज बना रहे थे, जो बुर्ज था एक सैटेनिक टेक्नोलॉजिकल प्लेस बना रहे थे वो, जहां से वो दुष्ट आत्माओं को जो सेकंड हेवन में है उन्हें समन करे, शैतानी आत्माओं को, और उन शैतानी शक्तियों के द्वारा पृथ्वी पे साम्राज्य स्थापित करें और यहोवा परमेश्वर के खिलाफ विद्रोह करें. तो प्रभु यहोवा खुद आया, और प्रभु यहोवा के सामने डिवाइन काउंसिल है. उस डिवाइन काउंसिल में 70 वॉचर्स थे. अब ये जो बातें हैं ये बाइबल में नहीं लिखी हैं, ये एक्स्ट्रा क्रॉनिकल बुक्स हैं जिनके अंदर लिखी गई हैं, जैसे कि हनोम की पुस्तक के अंदर इसकी पूरी डिटेल है, और जाशिया नामक एक पुस्तक है, जुबलीज की एक पुस्तक है. इन किताबों में बुक ऑफ जायंट्स है, बुक ऑफ द वॉर ऑफ रोज है. अगर आप वचन को ध्यान से पढ़ेंगे, बाइबल में लगभग 24 से ज्यादा बुक्स का जिक्र है, और ओल्ड टेस्टामेंट में, जिनको बाइबल में कैनन में शामिल नहीं किया गया, लेकिन उनके नाम लिखे हुए हैं उन बुक्स के. तो खैर, मैं उस नॉन कैनोनिकल बुक्स में नहीं जाना चाहता, मैं केवल बाइबल से, बाइबल के संक्षेप कर रहा हूँ आपको ये वचन देने के लिए. तो अगर आप पढ़ेंगे 37 चैप्टर डिट्रॉनमी, व्यवस्था विवरण, उसका 32 अध्याय और उसका 8 वचन अगर आप पढ़ेंगे, व्यवस्था विवरण 32 का 8, सुनिए. यहां पे लिखा, व्हेन द मोस्ट हाई डिवाइडेड टू द नेशंस देयर इनहेरिटेंस. अब व्यवस्था विवरण 32 के 8 में बहुत गहरा वचन है ये. यहां पे परमेश्वर का नाम है एलेलियोन, स्पिरिट रेल्म में यहोवा को एलेलियोन कहते हैं, सभी स्पिरिट बीइंग, जिसका मतलब मोस्ट हाई,
the highly exalted one, God of all gods, God of all the Elohim, God of all spirit being. तो क्या लिखा 32:8 में, divided nations their inheritance. यहोवा inheritance दे रहा है, मिरास दे रहा है, किन्हें? Nations को. कौन है ये nations? ये nations वही हैं Genesis chapter 10 वाली, 70 nations हैं ये. और ये वही nations हैं जो Genesis 11 में Tower of Babel, Babel बना रहे हैं. सुन रहे हैं आप? आपको मेरी आवाज आ रही है? हालेलुया, आपको मेरी आवाज आ रही है? प्लीज लेट मी नो. हालेलुया. क्या आप सबको मेरी आवाज आ रही है? यस, ऑलराइट. तो सुनिए ध्यान से, प्रभु यहोवा क्या करता है? पृथ्वी की कौमों को त्याग पत्र देता है जब वो बुर्ज बना रहे हैं, टावर का टावर बना रहे हैं. हिब्रू वर्ड इज ज़िगरोट, वो ज़िगरोट बना रहे हैं. तो प्रभु परमेश्वर पूरी पृथ्वी की कौमों को डिवोर्स कर रहा है. यहां पे अगर आप पढ़ेंगे 32:8 में, डिट्रॉनमी 32:8 में, वो इनहेरिटेंस दे रहा है, जमीन बांट रहा है उनको, उनकी हदें दे रहा है, पृथ्वी की अलग अलग कौमों को बता रहा है इस टेरिटरी में तुमने रहना है, इस टेरिटरी में तुमने रहना है. When separated the sons of Adam, यहां पे sons of Adam लिखा है, he set the bound of the people according to the number of the children of Israel. अब देखिए, sons of Adam and children of Israel, it doesn't make any sense. Deuteronomy में children of Israel लिख रहा है. समझ रहे हैं आप? लेकिन चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल को इनहेरिटेंस नहीं दिया जा रहा, यह पूरी पृथ्वी की कौमों को दिया जा रहा है इनहेरिटेंस. समझ रहे हैं आप? When he separated the sons of Adam, he set bounds of people according to the number of, Hebrew word है बिनायहा एलोहिम. तो जो इवेंजेलिकल ऑर्थोडॉक्स ट्रांसलेटर थे, उन लोगों ने जो ओरिजिनल टेक्स्टस रिसेप्टस और मैसोरेटिक टेक्स्ट थे, हिब्रेइक टेक्स्ट थे, उनको प्रॉपरली ट्रांसलेट नहीं किया. जहां भी शब्द बिनायहा एलोहिम आया है बाइबल में, 4 या 6 बार ओल्ड टेस्टामेंट में आया है, ये हमेशा एंजल्स के विषय में है, ये मनुष्यों के विषय में नहीं है. बिनायहा एलोहिम हमेशा एंजल्स हैं. हालेलुया. तो यहां पे वचन ये बता रहा है, ये बिनायहा एलोहिम कौन है? ये वो डिवाइन काउंसिल है जो यहोवा परमेश्वर के साथ आई. उसमें 70 की डिवाइन काउंसिल थी. यहोवा परमेश्वर ने उन वॉचर के हवाले कर दिया 70 कौमों को, कि ये दुनिया की अलग अलग कौमें इन जो स्पिरिट बीइंग एलोहिम आए हैं यहोवा के साथ, ये इनकी इनकी निगरानी में रहेंगे और ये इन पर रूल करेंगे. That was the whole thing. अब सुनिए, अगर आप इसका 32:9 वचन पढ़ लें, व्यवस्था विवरण 32:9, तो आपको स्पष्ट हो जाएगा. For the Lord's portion is his people, Jacob is the lot of his inheritance. 9 वचन बताता है, 8 वचन बता रहा है, यहोवा परमेश्वर ने धरती की कौमों को उन वॉचर के हवाले कर दिया जो यहोवा के संग आए. 11 अध्याय में जब परमेश्वर कहता आओ हम चलें और देखें कि मनुष्य क्या कर रहा है, तो उन 70 वॉचर के हवाले यहोवा परमेश्वर ने कर दिया पूरी दुनिया को. सुन रहे हैं आप? और यहां पे जो ट्रांसलेट किया ना 32:8 में, अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल, दिस इज एब्सोल्युटली इनकरेक्ट ट्रांसलेशन. जब बाबुल का बुर्ज बन रहा था, उस समय इज़राइल का जन्म नहीं हुआ था. बाबुल के बुर्ज के समय इब्राहिम भी आबराम था, वो भी अन्य जाति का व्यक्ति था, गोयम था, वो भी मूर्तियों की पूजा करने वाला था. अभी इब्राहिम को प्रभु ने बुलाया नहीं था,
लिखा है प्रेरितों के काम 7:2 में, जब वो कसदियों के ऊर में था मेसोपोटामिया में, तब यीशु मसीह इब्राहिम को दर्शन देता है। प्रेरितों के काम 7:2 पढ़ लीजिए, और यूहन्ना रचित सुसमाचार 8:56 से यीशु मसीह यही बात कह रहा है यहूदियों को। यीशु मसीह कह रहा है तुम्हारे पुरखे इब्राहिम से भी पहले मैं हूं। तुम्हारा पुरखा इब्राहिम तो मुझे देखना चाहता था और उसने मुझे देखा। और प्रेरितों के काम 7:2 में लिखा है कि यीशु मसीह इब्राहिम पे प्रकट हुआ। तो जब बाबुल का बुर्ज बन रहा है, तब यहोवा परमेश्वर कैसे धरती को जमीन को बांट सकता है पृथ्वी की कौमों के लिए? 70 कौमें हैं जमीन पे, अभी इसराइल तो पैदा नहीं हुआ है, अभी केवल इब्राहिम है, अब्राहम है, वो भी इब्राहिम नहीं बना है। इब्राहिम के बाद इसहाक, इसहाक के बाद यकूब, यकूब में से 12 गोत्र निकलेंगे। अभी इसराइल को आने में बहुत 100 साल बाकी हैं। तो ये जो वर्स लिखी है, इसका मतलब है यहोवा ने उन 70 वॉचर्स के हिसाब से जो उसके संग आए, पृथ्वी की कौमों को उनके हवाले कर दिया। अभी पूरी दुनिया पे वो रूल कर रहे हैं वॉचर, लेकिन वो भ्रष्ट हो गए हैं, करप्ट हो गए हैं। साम 82 पढ़िएगा, यहोवा परमेश्वर साम 82 में उनका न्याय कर रहा है, उन वॉचर्स का। समझ रहे हैं आप? ये पृथ्वी डायरेक्टली यहोवा के द्वारा रूल नहीं की जा रही। यहोवा सर्वशक्तिमान रूलर है, सबके ऊपर राजाओं पे राजा है, लेकिन उसने नीचे इसकी डोमिनियन दी हुई है। एक वचन देता हूं अभी आपको, और मैं पढ़िएगा ड्यूटरोनमी चैप्टर नंबर 4, ड्यूटरोनमी चैप्टर नंबर 4 और उसका पढ़े 19 वचन, व्यवस्था विवरण 4:19। देखिए प्रभु क्या कहता है, एंड lest thou lift up thine eyes to heaven, प्रभु इसराइलियों से कह रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि तू अपनी आंखें स्वर्ग की और आकाश की ओर उठाए, when thou seest the sun and the moon and the star, even all the host of heaven, प्रभु कहता है तू आकाश की ओर आंखें उठाए और आकाश में सूरज को देखे, चांद को देखे, तारों को देखे और नक्षत्रों को देखे। कॉन्स्टलेशन है ना जो सारी, एरीज है, मेष की राशि, वृषक राशि, मिथुन राशि, इन सारी, लियो, जुपिटर, सेजिटेरियस, ये सब यहोवा ने बनाई है स्वर्ग में। ये यहोवा ने 12 घर बना रखे हैं जिनके बीच में इलिप्टिकल सर्कल में सूरज घूमता है। तो प्रभु कहता है कि तू आकाश में सूरज को देखे, चांद को देखे, तारों को देखे और इन राशियों को देखे, और शुडेस्ट दाउ बी ड्रिवन टू वर्शिप देम एंड सर्व देम, कहीं ऐसा हो कि तू भी उनकी पूजा करने लगे, तू भी उनके आगे दंडवत करने लगे, तू भी उनकी सेवा करने लगे, तू भी राशिफल देखने लगे, तू भी पंचांग बनाने लगे, तू भी जन्म टिपड़े बनाने लगे, तू भी गोत्रियां पत्रियां निकलवाने लगे, तू भी शुभ शुभ देखने लगे, कहीं ऐसा ना हो। प्रभु कहता है उनको ये काम मत करना, ये काम यहोवा की नजर में घिनौना काम है। आकाश के तारों की पूजा करना, राशियों की पूजा करना, सूरज चांद की पूजा करना, ये घिनौना काम है। प्रभु कहता है यू सर्व देम विच द लॉर्ड दाई गॉड हैथ डिवाइडेड अनटू ऑल नेशंस अंडर द होल हेवन, पूरी पृथ्वी की नीचे, पूरी पृथ्वी पे रहने वाली जितनी कौमें हैं, जितने राष्ट्र हैं, जितने मुल्क हैं, वो सब इनके अधीन है, इसराइल नहीं है। हालेलुया। 32 अध्याय व्यवस्था विवरण में मैंने आपको बताया कि 32 अध्याय व्यवस्था विवरण में जब यहोवा बाबुल के बुर्ज के ऊपर पृथ्वी की कौमों को मिरास बांट रहा है, जमीन बांट रहा है यहोवा, पढ़ रहे हैं आप 32:8, when the most high divided the nation their inheritance, कौमों को उनकी मिरास दे रहा है। कब? जब वो बुर्ज बना रहे हैं। when he separated the sons of Adam, मनुष्य के पुत्रों को अलग अलग कर दिया, 70 घराने हैं वहां पे। he set bounds of the people according to the number of the children of Israel, ये children of Israel नहीं है, original Hebrew word है बिनाय हायलोहिम। वो जो 70 वॉचर आए, उन 70 के हवाले 70 कौमें की गई हैं जमीन की। सारी दुनिया वॉचर के नीचे है, सारी दुनिया सूरज चांद तारे और जो राशियां हैं इनके अधीन है सारी कौमें। लेकिन 9 वचन पढ़ें, but the Lord's portion is his people, Jacob is lot, जेकब इज द लॉट ऑफ हिज इनहेरिटेंस, परमेश्वर के लोग इब्राहिम का बीज, इसराइल का कबीला, वो यहोवा परमेश्वर की मिरास हैं। यकूब जो है यहोवा का इनहेरिटेंस है,
इसराइल यहोवा की मिरास है, यहोवा ने जमीन की सारी कौमों को मिरास दे दी है, वो उनके अधीन है। इसलिए जब दानियल प्रार्थना करता है तो दानियल की प्रार्थना तो पहले दिन ही सुनी जाती है और जिब्राइल भेजा जाता है, लेकिन 21 दिन तक जिब्राइल को कौन रोक के रखता है? जिब्राइल खुद आके बताता है गैब्रियल कि वो एयर वेव में से नीचे आ रहा था, जो ऊपर टेरिटरी है ना आपके ऊपर, फिजा में टेरिटरी है, सेकंड हेवन में, इसके ऊपर कब्जा है शैतानी आत्माओं का। इफिसियों की पत्री 6 अध्याय के 10 से 12 वचन पढ़ें, वहां लिखा प्रधानताएं हैं, हुकूमतें हैं, इख्तियार हैं, वहां पे थ्रोन्स हैं, डोमिनियन है ऊपर, वहां पे बादशाहियां हैं शैतानी, स्पिरिचुअल विकेडनेस है, रूहानी गंदी रूहें खड़ी हैं वहां पे, उनका राज है वहां पे, साम्राज्य है वहां पे। उन्होंने रोक लिया गैब्रियल को क्योंकि उनकी डोमिनियन है वहां पे। तो माइकल को आना पड़ा गैब्रियल को डिलीवर करने के लिए। तो क्या कहता है जिब्राइल दानियल से? कहता पर्शिया के, ईरान, पर्शिया उन दिनों में उसे बोला जाता था पर्शिया, आज उस देश का नाम है ईरान, ईरान के ऊपर राज्य करने वाली बदरू, जो अब बदरू बन गई है, पहले वॉचर थे वो 70 वॉचर थे जिनको यहोवा ने अधिकारी ठहराया था, अब वो क्या बन गए हैं? शैतानी आत्माएं हैं। साम 82 में यहोवा उनका न्याय करता है। अगर आप पढ़ेंगे मेरे संग रोमियों की पत्री पहला अध्याय, सुने रोमियों की पत्री पहला अध्याय, यहां पे क्या लिखा है रोमियों की पत्री पहला अध्याय, उसका आप 18 वचन से पढ़ लीजिए, मैं अभी आपके लिए पढ़ता हूं 21 वचन से। बिकॉज दैट व्हेन दे न्यू गॉड, जब उन्होंने प्रभु को जाना, दे ग्लोरिफाइड नॉट हिम एज गॉड, उन्होंने यहोवा की महिमा नहीं की, नीदर दे वर थैंकफुल बट बिकेम वेन इन देयर इमेजिनेशन एंड देयर फूलिश हार्ट वॉज डार्कन, प्रोफेसिंग देमसेल्स टू बी वाइज दे बिकेम फूल्स एंड चेंज द ग्लोरी ऑफ द इनकरप्टेबल गॉड इन टू इमेज मेड लाइक अन टू द करप्टेबल मैन एंड टू द बर्ड्स एंड फोर फुटेड बीस्ट एंड क्रीपिंग थिंग्स, वेयर फॉर गॉड ऑल्सो गेव देम अप। 24 वचन बता रहा है जब लोगों ने यहोवा को उसकी महिमा के अनुसार उसकी आराधना स्तुति नहीं की, बल्कि उन्होंने तरह तरह के जानवरों की, पक्षियों की, चौपायों की मूर्त बना के उनको पूजा, और उन्होंने इंसानों की पूजा की, मनुष्यों की पूजा की, तब यहोवा ने उन्हें त्याग दिया, डिवोर्स कर दिया। और यहोवा ने अपने लिए किसको चुन लिया? यहोवा परमेश्वर ने अपने लिए चुना इसराइल को। इसराइल डायरेक्टली यहोवा के अधीन है, इसलिए शैतान इसराइल के पीछे जाता है इसराइल को खत्म करने के लिए। पृथ्वी की कौमों ने, पृथ्वी के देशों ने, पृथ्वी के एम्पायर ने, पृथ्वी की सिविलाइजेशन ने, पृथ्वी के मुल्कों ने, सब ने इसराइल को मिटाना चाहा। इसराइल इज द एनवी ऑफ द डेविल बिकॉज नो वॉचर इज रूलिंग ओवर इसराइल। इसराइल इज डायरेक्टली अंडर याहवे गॉड। हालेलुया। तो मैं आपको बताना चाहता हूं इसराइल की हिस्ट्री देखें कितनी बेमिसाल है, कितनी बेमिसाल। ये जो मैंने आपको रहस्य भेद बताया, ये बहुत गहरा टीचिंग है इसके ऊपर, मैंने आपको नटशल में अभी बताया। इट्स अ वेरी वेरी डीप डीप वर्ल्ड, वेरी वेरी डीप वर्ल्ड। तो हम देखते हैं कि यहोवा परमेश्वर इसराइल का खुद राजा, यहोवा चाहता था कि वो खुद राजा रहे इसराइल का, पृथ्वी की सारी कौमें जो हों उनके ऊपर दूसरे राजा राज करें, बाद में उनमें गवर्नमेंट बने, डेमोक्रेसी आ जाए, रिपब्लिकन्स आ जाएं, ब्यूरोक्रेसी आ जाए उनके अंदर, कम्युनिज्म आ जाए, डिक्टेटरशिप आए, व्हाटएवर आए, लेकिन ओनली इज़राइल विल बी रूल्ड बाय गॉड डायरेक्टली। तो यहोवा उनका राजा था आपको मालूम, इसराइल का, लेकिन उन्होंने एक राजा चाहा अपने लिए। तो सैमुएल का दिल बहुत टूटा, तो प्रभु यहोवा सैमुएल से कहते हैं मेरी प्रजा ने तुझे नहीं त्यागा, उन्होंने मुझे त्यागा है। तो यहोवा ने उनको एक राजा दिया, वो यहोवा की सिद्ध इच्छा नहीं थी,
आपको मालूम परमेश्वर की कई बार सिद्ध इच्छा नहीं होती, परमेश्वर की विल की कई डिमेंशंस हैं, परमेश्वर की मर्जी की। मैं बहुत समय पहले की बात है, दिल्ली में मैं मीटिंग कर रहा था, तो एक बहन ने हिंदू परिवार से प्रभु में आई और उसको पवित्र आत्मा मिला, प्रभु ने आशीषित किया, वो बहुत सारी आत्माओं को प्रभु मिलाई। तो एक दिन वो मेरे पास आई एक लड़के को लेकर, उस समय मैं शायद तिलक नगर में था, और कहने लगी ब्रदर इसका नाम ये है और इसने प्रभु को ग्रहण किया है, मैंने इसे वचन बताया है, अच्छा अच्छा ऐसा। मैंने उससे बातचीत की, लड़के से प्रार्थना भी की, फिर वो एक मीटिंग में भी आया, वहाँ भी आत्मा में मैंने उसे परखा, तो मुझे पता लग गया कि वो लड़की उससे इमोशनली अटैच्ड है। फिर उसने मुझे कुछ समय बाद बोला मैं इससे शादी करना चाहती हूँ। प्रभु ने मुझे पहले ही दिखा दिया कि ये लड़की को शैतान खींच के ले जा रहा है। मैंने देखा कि एक जाल बिछा हुआ है और वो लड़की उस जाल के ऊपर चलती जा रही है। तो मैंने उसको स्पष्ट बोला कि ये प्रभु की ओर से आपके लिए नहीं है। तो वो अपनी थियोलॉजी मुझे सिखाने लगी, प्रभु एक आत्मा को बचा लेगा, प्रभु ऐसे भी काम करता है, प्रभु रूहों को बचा लेता है, हो सकता है प्रभु की ओर। मैंने बोला भाई मैंने तो आपको सत्य बता दिया, अब आपकी मर्जी है, आप जो चाहते हो वो करो। तो मैंने उसको जब जवाब ऐसा दिया वो दोबारा मुझे मिली नहीं, लेकिन मुझे पता लगा कुछ महीनों बाद कि उसकी शादी होगी उस लड़के से। फिर उसके बाद कुछ महीनों के बाद मुझे ये पता लगा कि उसका डिवोर्स हो गया उस लड़के। तो उस लड़की ने आपको मालूम क्या किया था, उसने 21 दिन के उपवास रखे हुए। जब उसने 21 दिन के उपवासों में प्रार्थना की, उसको ऐसे लगने लगा कि ये प्रभु की मर्जी है। कई बार आप सोचते हो कि अगर आप उपवास रखोगे तो यू विल चेंज द माइंड ऑफ गॉड, एब्सोल्युटली नॉट, गॉड इज इम्यूटेबल, प्रभु कभी बदलता नहीं है। हालेलुया, प्रभु का माइंड इटर्नल है, प्रभु के मार्ग इम्यूटेबल है। God is unchanging. His ways are immutable. His decrees are irrevocable. You cannot twist the arm of God. You cannot change the mind of the Almighty. It is not possible for you to do that. You know, people operate in the permissive will of God. Sometimes when you push the Lord will permit you. But that doesn't mean that God really wanted that for you. God had something else for you, but you really, really begged him, you really went after him. You were not listening to him. तो प्रभु बोलेगा ठीक है ले लो। उस लड़की को भी प्रभु ने बोला जब उसने रोजे रखे, प्रभु तो चाहता था उसकी शादी उससे ना हो, लेकिन वो चाहते हैं। प्रभु ने बोला ठीक है तुम ले लो, ये मैं परमिट कर रहा हूं। लेकिन जो आपको मालूम प्रभु की परमिसिव विल होती है उसमें कॉन्सिक्वेंसेस आपके होते हैं, यू विल हैव टू पे फॉर द कॉन्सिक्वेंसेस। और उस लड़की ने पेमेंट की, का डिवोर्स हो गया। तो हमेशा प्रभु की परफेक्ट विल को ढूंढें, अपनी मर्जी के ऊपर प्रभु का ठप्पा मत लगवाने जाएं, समझ रहे आप। तो यहोवा परमेश्वर राजा बनना चाहता था, लेकिन इज़राइल ने यहोवा को राजा बनाने से इनकार किया। वो टर्निंग पॉइंट है इज़राइल की हिस्ट्री में, टर्निंग पॉइंट। शाऊल राजा बनाया गया, शाउल परमिसिव विल था, परफेक्ट विल नहीं था, क्योंकि शाउल तो गधियों की खोज में था, प्रभु की खोज में था ही नहीं। तो रस्ते में उसे पवित्र आत्मा मिल गया और वो राजा बन गया, और वो कभी प्रभु का खोजी नहीं हुआ। आपको मालूम उसी समय इज़राइल का बहुत बुरी तरह आत्मिक पतन हो रहा था, क्योंकि एली और एली के बच्चे वो प्रभु यहोवा के संग नहीं चल रहे थे, और शिलोह प्रभु की हैकल उसके अंदर पाप आ गया था, वहाँ पर व्यभिचार होता था, यहोवा की कुर्बानियों को तुच्छ जाना जाता था। वचन में लिखा एली के बच्चे दुच्चे थे, यहोवा ने एली के खानदान को काट डाला और अपनी हैकल को दुश्मनों के हाथ में दे दिया। शत्रु परमेश्वर के ऐद के संदूक को लूट के ले गए। शाऊल 40 साल तक राजा बना रहा, शाऊल कभी भी यहोवा का खोजी नहीं था, उसने कभी भी यहोवा के भवन को बनाने का दिल में ख्याल भी नहीं रखा, उसने कभी भी उस अहद के संदूक को जिसके ऊपर यहोवा विराजमान होता है उसे वापस लाने का कोई यत्न नहीं किया। जब तक शाऊल राजा बना रहा
ना तो इसराइलियों के पास कोई तंबू था, खैमा था, ना कोई हैकल थी, ना याजकों ने कुर्बानियां चढ़ाई सुबह शाम, ना कोई हैकल थी जिसके अंदर धूप जलाया गया और प्रार्थना की गई, ना ही वहां पे कोई मनोरा था जिसपे सात चिराग जलते हैं, ना किसी ने सुबह तेल डाला, ना किसी ने शाम को तेल डाला। अराजकता थी इसराइल में, स्पिरिचुअल एनार्की, स्पिरिचुअली डिसओरिएंटेड लोग थे शाऊल के समय। और मैंने आपको वचन पढ़ाया था कि शाऊल के समय लोग कर्जे में दबे हुए थे और बहुत दुखी थे जब शाऊल राज करता था। जब बुरे लोग राज करते हैं लोग रोते हैं, जब अच्छे लीडर, आपको मालूम कई बार परमेश्वर ने जब मन बनाया होता है ना लोगों को सजा देने का, तो वो बुरे लीडर देता है उनको, क्योंकि परमेश्वर की सजा बुरे अगुओं के द्वारा आ सकती है। ये बुरे लीडर आपके मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट भी हो सकते हैं, गवर्नर हो सकते हैं, मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं, ये लीडर आपके चर्च के पास्टर हो सकते हैं, अपोस्टल हो सकते हैं, डीकन हो सकते हैं, एल्डर हो सकते हैं, बिशप हो सकते हैं। हालेलुया। यदि प्रभु ने आपको सजा देने का मन बनाया तो वो बुरे अगुओं के हवाले आपको करेगा, ताकि शैतान आपको गुमराह करे और परमेश्वर का दंड आपके ऊपर आए। लेकिन प्रभु ने अनुग्रह किया, इज़राइल पे दाऊद को खड़ा किया। फिर हम देखते हैं दाऊद पाप में गिर गया। दाऊद फिर प्रभु के पास लौट आया, क्योंकि वो बहुत प्यारा खुदावंद का खादिम है। मैंने आपको बताया था चार जबूर राजा दाऊद ने लिखे हैं, जिसमें अपने पाप का जिक्र करता है वो, अगर आपको याद हो वो संदेश मैंने दिया था आपको। तो भाई और बहनों, उसके सिन के कॉन्सिक्वेंसेस, राजा दाऊद के पाप के कारण बेतशेबा उसकी फैमिली में आ गई। बेतशेबा से औलाद पैदा हुई सुलेमान, और हम जानते हैं कि सुलेमान यहोवा के संग नहीं चला। सुलेमान के पापों के कारण इज़राइल का राज्य दो भागों में बट गया, जरोबोआम और रहबोआम। नॉर्दर्न किंगडम को एक लेके चला गया, सदरन किंगडम को दूसरा लेके चला गया। एक उसका बेटा है और दूसरा उसका नौकर था सुलेमान का। तो जरोबोआम ने क्या पाप किए? जरोबोआम ने इज़राइल के अंदर ऐसे घिनौने पाप किए भाई और बहनों, उसने इज़राइल के नॉर्थ हिस्से को और सदरन हिस्से को, जो नॉर्दर्न किंगडम का नॉर्थ और साउथ हिस्सा था, वहां पे 10 गोत्र रहते थे, 10 कबीले, और साउथ की किंगडम जिसे यहूदा कहते हैं उसमें 2 गोत्र रहते थे या 2.5, बेंजामिन और यहूदा और लेवी। लेकिन जो साउथ का राज्य था यहूदा, वहां पे यहोवा की हैकल थी यरूशलम में। इजरायली लोगों की लाइफ लाइन जीवन की यरूशलम की हैकल थी, उनके जीवन का सब कुछ यरूशलम की हैकल से जुड़ा है। हैकल में सुबह और शाम यहोवा को कुर्बानियां चढ़ाई जाती हैं, हैकल में सुबह और शाम मेमना चढ़ाया जाता है इजरायली कौम के पापों के लिए। इसराइल में योम किपुर के दिन बकरे अर्पण किए जाते हैं, एक अजाजेल के लिए, एक यहोवा के लिए, जो सारी इसराइली कौम के पापों को ढांकता है। इसराइल में यरूशलम में जो मंदिर है वहां पे 7 पर्व मनाए जाते हैं। ये 7 पर्व यहोवा के 7 सीजन है। इन 7 सीजनों में यहोवा स्वर्ग की खिड़कियां खोलता है और अपने लोगों से मुलाकात करता है, उन्हें अपना ब्लूप्रिंट देता है, उन्हें फ्यूचर की बातें बताता है यहोवा परमेश्वर, क्या कोर्स ऑफ एक्शन उन्हें लेना है यहोवा परमेश्वर उन्हें बताता है उन पर्वों पे। इसराइली लोग उल्लास से, आनंद से भर के पर्व मनाते हैं, यहोवा की आराधना की जाती है, यहोवा की स्तुति होती है यरूशलम की हैकल में। यरूशलम की हैकल लाइफ लाइन है, जीवन का चश्मा वहीं से बहता है। हैकल में से ही तो आबे हयात का दरिया बहेगा। जब यीशु मसीह 1000 साल राज्य करेगा, हैकल के बीच में से जिंदगी के जल का दरिया फूट निकलेगा और वो डेड सी को भी जिंदा कर देगा, जो मृतक सागर है उसमें भी जीवन आ जाएगा। तो लाइफ लाइन है यरूशलम का टेंपल। लेकिन जो नॉर्थ की किंगडम थी जिसमें जरोबोआम राजा बना, उसने 2 सोने के बछड़े बनवाए, एक को बैतल में और एक को हरमन पहाड़ के पास उसने स्थापित कर दिया, और पूरे 10 कबीलों से यह कहा, यह है तुम्हारा देवता जो तुम्हें मिस्र से लाया है। उसने ये काम इसलिए किया कि लोग यरूशलम में ना जाएं,
वो बहुत दुष्ट राजा था, वो नहीं चाहता था कि लोग यरूशलेम की हैकल से जुड़े रहे। 10 गोत्रों को नॉर्दर्न किंगडम के राजा ने यरूशलेम की हैकल से तोड़ा, यरूशलेम की हैकल की कुर्बानियों से तोड़ा, यरूशलेम की हैकल में पर्वों त्योहारों को जो मनाया जाता था उससे तोड़ा, यरूशलेम की हैकल में जो यहोवा के चराग जलते थे उस रोशनी से तोड़ा, यरूशलेम की हैकल में यहोवा के जो कहानी लागी याजक खुदा उनके खादम रहते थे उनसे कनेक्शन काट दिया। वो नहीं चाहता था ये 10 गोत्र वहां जाएं और सदर्न किंगडम से जुड़े रहे। इसराइल के नॉर्दर्न हिस्से में, नॉर्दर्न हिस्से को इसराइल कहते हैं, सदर्न हिस्से को कहते हैं यहूदा। वहां पे जितने राजे हुए, 40 से ज्यादा राजे हुए, 21 के करीब हुए, कुल मिला के 40 से ऊपर राजा हुए दोनों राज्यों के, लेकिन नॉर्दर्न किंगडम के सारे राजा दुष्ट है, एक भी राजा खुदा के पंथ के संग नहीं चला, सभी दुष्ट राजा पैदा हुए। क्यों मालूम आपको? क्योंकि वहां पे ना तो हैकल थी और वो बछड़ों की पूजा करते थे, शैतानी बछड़ों की। हालेलुया, पढ़ लीजिएगा, आप कुछ वचन पढ़िएगा। मैं कुछ वचन पढ़ना चाहता हूं। हालेलुया, शैतान कैसे लोगों को काटता है सच्चाई से, झूठी कलीसियाओं के संग जोड़ेगा, झूठे प्रेरितों की, झूठे पापा डैडियों की, झूठे अपोसल की टीचिंग के संग जोड़ेगा, झूठे नबियों को ले आएगा और लोगों को परमेश्वर के सच्चे राहों से, जो तंग फाटक है और जो सकरा मार्ग है, वहां से खींच के ले जाएगा ताकि लोग चौड़े राह पे चलें। हालेलुया। तो मैं पढ़ना चाहता हूं आपके लिए, पढ़ लीजिए, पहला दूसरा राजा, दूसरा राजा की पुस्तक, बीच में लिखते जाइए वचन, दूसरा राजा 10 अध्याय और उसका 29 वचन, दूसरा राजा 10 का 29, सुनिए ये राजा क्या करता है। हाउ बी इट फ्रॉम द सिंस ऑफ जरोबोआम द सन ऑफ नबाट हु मेड इज़राइल टू सिन। जरोबोआम जो नबाट का बेटा था उसने इज़राइल को पाप में गिराया। कैसे गिराया? हु मेड इज़राइल टू सिन, जिसने इज़राइल को पाप में गिराया। जेहू डिपार्टेड नॉट फ्रॉम आफ्टर देम टू विट गोल्डन काव्स दैट वर मेड इन बैतल एंड इन दान। दान और बैतल में, दान बिल्कुल टॉप का इलाका हरमन पहाड़ के पास, बैतल में और दान में उसने बछड़े बना दिए कि लोग बछड़े की पूजा करें, और यहोवा से उनको तोड़ दिया। यहोवा परमेश्वर से उस पूरे के पूरे 10 गोत्रों का कनेक्शन काट दिया। आपको मालूम, जब दुष्ट राजा राज करेंगे तो क्या होगा? मैंने आपको वचन दिया है, दुष्ट लीडर आपको यहोवा के सच्चे कलाम से दूर ले जाएंगे, यहोवा की सच्ची राहों से दूर ले जाएंगे। सुने, अब अमोस की किताब 4 अध्याय का 4 वचन, कम टू बैतल एंड ट्रांसग्रेस, बैतल में आ और पाप कर, एंड टू गिलगाल मल्टीप्लाई ट्रांसग्रेशन, गिलगाल में आके और भी पाप कर, एंड ब्रिंग योर सेक्रीफाइसेज एवरी मॉर्निंग एंड योर टाइड आफ्टर एवरी 3 ईयर्स। ये लोग क्या कर रहे हैं बैतल के अंदर आके? पाप कर रहे हैं, दुराचार कर रहे हैं, हरामकारी कर रहे हैं और बछड़ों की पूजा कर रहे हैं, शैतानी आत्माओं के संग कनेक्ट हो रहे हैं। और पढ़ें इसी का अमोस नबी की किताब 8 अध्याय का 14 वचन, यहां पे लिखा, एंड दे स्वेयर बाय द सिन ऑफ समरिया एंड से दाई गॉड ओ दान दयान लिवेथ एंड द मैनर ऑफ बेरशिबा लिवेथ एंड दे शैल फॉल एंड नेवर राइज अप अगेन। ये क्या करते हैं? कसम खाते हैं सामरिया के पाप के द्वारा। कौन किसे कहते हैं अपना परमेश्वर? दान को कहते हैं दान, और बेरशेबा तेरे परमेश्वर कौन है? वो बछड़े हैं जिन्हें जरोबोआम ने बनाया है। हालेलुया। पढ़िए दूसरा राजा की पुस्तक, निकालिए दूसरा राजा और उसका मैं कुछ वचन पढ़ता हूं। दूसरा राजा 17 अध्याय 24 वचन से अगर आप पढ़ेंगे ना, 28 वचन तक आप खुद पढ़िएगा, मैं पढ़ ही देता हूं। यहां पे देखिए कितनी बड़ी जजमेंट आती है। दूसरा राजा 17 के 24 से पढ़ेंगे, एंड द किंग ऑफ असीरिया ब्रॉट मैन फ्रॉम बेबीलोन एंड कुता फ्रॉम आवा एंड फ्रॉम हमात एंड फ्रॉम सिफ्रवेम
and the place place them in the cities of Samaria instead of the children of Israel, and they possessed Samaria and dwelt in the cities thereof. Israeliyon ko nikal ke दूसरी शैतानी कौमों के लोगों को ला के समरिया में बसा दिया गया, इसीलिए सामरी लोग वहां पैदा हुए हैं, मिक्स ब्लड। वो यहूदी औरतों के संग कोहैबिट करके मिक्स ब्रीड बनाई उन्होंने। और 25 वचन पढ़े, एंड इट वाज सो, इट वाज द बिगिनिंग ऑफ देयर ड्वेलिंग देयर, दे फियर्ड नॉट द लॉर्ड, देयरफॉर द लॉर्ड सेंट लायंस अमंग देम एंड स्लू सम ऑफ देम। वो यहोवा से डरते नहीं थे तो यहोवा ने उनके बीच में शेर भेज दिए और शेर उन लोगों को खा गए, कुछ लोग मर गए। तो ये पढ़िएगा आप सारा आगे कैसे जजमेंट आई। मैं 28 वचन पढ़ रहा हूँ, देन वन ऑफ द प्रीस्ट होम दे हैड कैरीड अवे फ्रॉम समरिया केम एंड ड्वेल्ट इन बैतेल एंड टॉट देम हाउ दे शुड फियर द लॉर्ड। एक खुदा का बंदा आके उस काम को पलटता है, एक खुदावंत का सच्चा खादिम, हालेलुया, एक भी खुदावंत का सच्चा बंदा खड़ा हो जाए, भाई और बहनों बहुत कुछ बदला जा सकता है, हालेलुया, हालेलुया। बहुत सारी चर्चों के अंदर बछड़ों की पूजा हो रही है, सच्चा कलाम नहीं है वहां पे, पास्टरों की पूजा हो रही है। या तो सुने, हालेलुया। यिर्मयाह नबी क्या कहता है, यिर्मयाह नबी की पुस्तक 22 अध्याय का 13 वचन, Woe unto him that buildeth his house by unrighteousness, and his chambers by wrong, that useth his neighbor's services without wages, and giveth him not his work. Hallelujah. ये कौन है? ये दुष्ट लोग हैं जो लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं इज़राइल में। यहोवा का बंदा उनके विरुद्ध में नबूवत कर रहा है। आपको मालूम, हिजकिया एक अच्छा राजा था सदरन किंगडम का। ये जो नॉर्दर्न किंगडम है इसमें मनुष्य के बहुत सारे पाप हैं, मैं उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, बहुत गहरी शिक्षा है। उसके बाद एंड में यहोयाकीन जो विकेट राजा था, जकोनायाह, जिसे प्रभु कहता है तू जकोनायाह, तू प्रभु से कोनाया कहता है, उसका नाम था जकोनायाह, मतलब क्राउन, जको जको का मतलब क्राउन, कोनाया, प्रभु कहता है मैं तेरे से क्राउन हटा लेता हूं, उसका नाम प्रभु ने कोनाया कर दिया। और वो गुलामी में चले गए 722 बीसी में, नॉर्दर्न किंगडम 10 के 10 गोतर असीरियों के गुलाम बन के चले गए। यहोवा ने अशूरियों को भेजा ताकि अपनी प्रजा को सजा दे, हालेलुया। हालेलुया। तो अगर आप पढ़ेंगे, नॉर्दर्न किंगडम का विनाश हो गया, मनस्से ने बुरे काम करवाए बहुत। मनस्से आपको मालूम कौन था? मनस्से था हिजकिय्याह का बेटा, जो एक धर्मी राजा था। बहुत बुरे काम, दुष्ट काम उसने करवाए। और जो सदरन किंगडम थी, जिसे हम यहूदा कहते हैं, यिर्मयाह नबी की पुस्तक 36 अध्याय पढ़ लीजिए, वो भी गुलामी में चली गई, लेकिन वो 100-125 साल बाद गई। क्यों 100-125 साल तक वो बची रही? क्योंकि जो सदरन किंगडम थी यहूदा, वो बचे इसलिए रहे क्योंकि वहाँ पर यहोवा की हैकल थी, वहाँ पे कुछ धर्मी राजा थे। आपको मालूम, तीन जो धर्मी राजा बाइबल में सबसे अद्भुत धर्मी राजा तीन हैं, एक है दाऊद, दूसरा है यशायाह, तीसरा है इसकी। ये तीन एब्सोल्युटली धर्मी राजा हैं और ये तीनों के तीनों यहूदा के राजा हैं। इनकी लेगेसी कंटिन्यू की साउथ में, सदरन किंगडम में। तो सदरन किंगडम भी पाप में गिर गई, वो भी गिर गए सारे, लेकिन वो 722 बीसी में वो गए, 586 में ये गए, तो ऑलमोस्ट 138 साल तक वो बचे रहे। लेकिन 138 साल के बाद वो भी पूरी तरह गिर गए पाप में, इमोरालिटी में, गंदगी में, और वो भी समाप्त हो गए। मैं एक वचन देता हूँ आपको, पढ़ें दूसरा राजा, कुछ वचन दे देता हूँ मैं। बहुत लंबी गहरी स्टडी है, मैं अभी जाना नहीं चाहता उसमें पूरा। दूसरा राजा 8 का
16 में से एक वचन देता हूँ आपको, दूसरा राजा 8 का 16 सुन ले। क्या लिखा है यहाँ पे? एंड द फिफ्थ ईयर ऑफ जोराम द सन ऑफ अहाब द किंग ऑफ जहोशाफाट बीइंग देन द किंग ऑफ जूडा जोराम द सन ऑफ जहोशाफाट बिगन टू रेन। और मैं एक वचन और पढ़ता हूँ आपके लिए, हालेलुया। पहला राजा में से पढ़ता हूँ एक वचन, पहला राजा 13 अध्याय, पहला राजा 13 अध्याय उसका एक वचन से। तो यहाँ पे आप पढ़ेंगे पहला राजा 13 का 1 से 10, आप खुद पढ़ना है। खुदा का एक बंदा आता है और एक अद्भुत साइन आता है, जगवेदी फट जाती है क्योंकि परमेश्वर की जजमेंट आ गई है। वो जगवेदी वॉज दी, पहला राजा 13 का 5 पढ़ेंगे, दी ऑल्टर वॉज रेंट एंड दी एशेज पोर्ड आउट फ्रॉम दी ऑल्टर अकॉर्डिंग टू द साइन विच द मैन ऑफ गॉड हैड गिवन बाय द वर्ड ऑफ द लॉर्ड एंड द किंग आंसर्ड एंड सेड टू द मैन ऑफ गॉड एंट्रीट नाउ द फेस ऑफ द लॉर्ड थाय गॉड आई प्रे दी दैट माय हैंड, उसका हाथ सूख गया था उस राजा का, तो जजमेंट आ गई और नॉर्दर्न किंगडम गुलामी में चला गया, सदर्न किंगडम गुलामी में चला गया। मैं आपको बस एक दो स्क्रिप्चर देना चाहता हूँ, पढ़ें मेरे संग दूसरा इतिहास की पुस्तक में से। ये बहुत गहरी डीप स्टडी है भाई और बहनों, मैं नटशल में दे रहा हूँ, जो 7-8 आवर्स की टीचिंग है उसको बहुत कंसाइज करके बता रहा हूँ आपको। मैं आपको देना चाहता हूँ, पहले पढ़े आप जरमाया में से, जरमाया जर्मिया 36 चैप्टर, जर्मिया नबी की किताब 36 अध्याय, और सुने यहाँ पे क्या लिखा 36 के, हालेलुया, जर्मिया 36 के 5 और 8, जर्मिया 5 वचन से, जर्मिया 36 का 5, जर्माया कमेंडेड बारूक सेइंग आई एम शट अप आई कैन नॉट गो इनटू द हाउस ऑफ द लॉर्ड देयरफॉर गो दाउ एंड रीड द रोल विच दाउ हैस्ट रिटन फ्रॉम माय माउथ। जर्मिया ने, जर्मिया के पास खुदावंद का कलाम आया, जर्मिया ने उस कलाम को बोला और बारूक ने उस कलाम को लिखा, पूरी जर्मिया नबी की किताब। तो जर्मिया कहता है ये किताब लेके जा और जो राजा है कौन है, पहला वचन इसका 36 का, एंड इट केम टू पास इन द फोर्थ ईयर ऑफ यहोयाकीम द सन ऑफ जोसायाह। जोसायाह एक धर्मी राजा है, देख लीजिए अब औलाद बुरी है उसकी। जोसायाह इज वन ऑफ द बेस्ट किंग्स ओवर सदरन किंगडम, लेकिन उसकी औलाद कितनी बुरी है, उसकी औलाद है यहोयाकीम। दिस वर्ड केम अनटू जरमाया, टेक अ रोल ऑफ अ बुक एंड राइट देयर इन द वर्ड्स आई हैव स्पोकन अगेंस्ट इज़राइल एंड अगेंस्ट जूडा एंड अगेंस्ट द नेशंस फ्रॉम द डे आई स्पेक अनटू दी From the days of Josiah until this day, Josiah के दिनों से लेके अब तक जो कुछ मैंने तुझे बोला यहूदा के लिए, इसराइल के लिए, पृथ्वी की कौमों के लिए, लिख, ये सब बुरी बातें हैं। In the तीसरा वचन, it may be that the house of Judah will hear the evil which I purpose to do unto them, that they may return every man from evil way, that I may forgive their iniquity and sin। प्रभु क्या कह रहा है, देखिए प्रभु ये नहीं कि प्रभु को मालूम नहीं है, प्रभु को सब कुछ मालूम है, प्रभु बार बार अवसर देता है। प्रभु कह रहा है कि मैं बहुत बुरा हाल करने जा रहा हूँ यहूदा का, यहूदा को नाश करने जा रहा हूँ, तो जो बुराई मैंने यहूदा के लिए सोची है ये बातें लिख के उन्हें बता दे, हो सकता है वो तौबा कर ले, माफ़ी मांग ले और मैं उन्हें क्षमा कर दूँ। देखिए प्रभु का दिल। तो खुदावंत का खादम जर्मिया बारूक को कहता है सब बातें लिख, और बारूक सब बातें लिख लेता है। और बारूक को, क्योंकि जर्मिया को तो जेल में डाल दिया, तो जर्मिया फिर भी चाहता है कि इसराइली कौम का भला हो। जो प्रभु के सच्चे दास है ना, आप उनके बारे में बुरा बोलोगे, बुरी बातें करोगे, चुगलियां करोगे, गलत बोलोगे कि भाई ये तो कलीसिया को तोड़ रहे हैं, भाई ये तो ये कर रहे हैं, ये तो वो कर रहे हैं। प्रभु यहोवा जानता है कि उन्हें प्रभु यहोवा ने क्यों खड़ा किया, क्या मकसद है। उन्हीं को आप बुरा कह रहे हो जो आपके लिए ही दुआएं कर रहे हैं कि आप बच जाओ आने वाले क्रूज। जर्मिया को पकड़ में के जेल में डाल दिया है राजा ने, जर्मिया जेल में दोबारा पे उस किताब, जर्मिया जेल में लिख रहा है वो पुस्तक की ये लेके जा, हो सकता है वो तौबा कर ले। हालेलुया, आपको मालूम क्यों? क्योंकि खुदावंद रहीम है,
जब खुदावंत के खादम खुदावंत के चरणों में बैठते हैं, दे कम टू नो दैट गॉड इज सो काइंड, गॉड इज सो मर्सीफुल, दैट ही डज नॉट डिलाइट इन पनिशिंग, किलिंग और सेंडिंग अ सिनर टू हेल, बट हिज डिलाइट इज टू सेव अ सिनर फ्रॉम द फायर ऑफ हेल। ये है परमेश्वर की योजना। तो बारूक लिखता है, तो यहां पे लिखा है, मैं नौवां वचन पढ़ता हूं, नौवां वचन, आठवें वचन में लिखा है, एंड बारूक द सन ऑफ नेराया डिड अकॉर्डिंग टू ऑल दैट जरमाया द प्रॉफिट कमेंडेड हिम रीडिंग इन द बुक ऑफ द वर्ड्स ऑफ द लॉर्ड इन द लॉर्ड्स हाउस। प्रभु के घर में जाके वो प्रभु के वचन को पढ़े, उस किताब को, तो उसने वैसा किया। एंड इट केम टू पास इन द फिफ्थ ईयर ऑफ यहोयाकीम सन ऑफ जोसिय्याह किंग ऑफ जूडा इन द नाइन्थ मंथ दैट दे प्रोक्लेम्ड अ फास्ट बिफोर द लॉर्ड पीपल इन जेरूसलम एंड द पीपल दैट केम फ्रॉम द सिटीज अनटू द लॉर्ड टू देन रेड बारूक द बुक द वर्ड्स ऑफ जरमाया इन द हाउस ऑफ द लॉर्ड इन द चेंबर ऑफ गमराया द सन ऑफ शफान द स्क्राइब द इन द हायर कोर्ट at the entry of new gate of the Lord's house in the ear of all people। तब देखें क्या हुआ, 11 वचन, जब खुदावंत का बंदा बारूक खुदावंत के सच्चे खादिम जर्मिया की किताब को पढ़ रहा है, तब मिकाया नाम का एक बंदा है, मिकाया द सन ऑफ गमराया द सन ऑफ शफान हैड रेड आउट द बुक ऑल द वर्ड्स ऑफ द लॉर्ड, देन ही वेंट डाउन इन टू किंग्स हाउस into scribe's chamber and lo all the princes sat even Elishama the scribe and Deliah son of Shemaiah Elathan son of Akbor Gemariah son of Shaphan and Zedekiah son of Hananiah and all the princes then Micaiah declared unto them all the words that he had heard and Baruch read out in the ear of the people therefore all the princes sent to Jehudiah the son of Nathaniah the son of Shilmaiah the son of Cushi unto Baruch saying take in thine hand roll wherein thou hast read in the ear of the people and come so Baruch son of Neriah took the roll in his hand and came unto them and they said unto him sit down now and read in our ear so Baruch read it in their ear now it came to pass when they had heard the word they were afraid both one and other and they said to Baruch we surely will tell the king all the words and they asked Baruch tell us now how did thou write all the words at his mouth then Baruch answered he pronounced all these words unto me with his mouth and I wrote them with the ink in the book। देखिए, सुन रहे हैं आप, ये है जर्मिया नबी की पुस्तक 36 अध्याय पढ़ रहा हूं, ऑलमोस्ट पूरा पढ़ रहा हूं। तो देन इसके बाद में लिखा है एंड दे वेंट इनटू द किंग इनटू द कोर्ट एंड दे लेड द स्क्रोल इन द चेंबर ऑफ एलिशामा द स्क्राइब एंड टोल्ड ऑल द वर्ड्स इन द ईयर ऑफ द किंग। अब राजा के पास आके खुदावंद के खादिम जर्मिया ने जो बातें लिखी हैं कि सजा आ रही है बड़ी भयंकर, दंड आ रहा है बहुत बुरा, तौबा कर लो वरना परमेश्वर का दंड आएगा, तुम गुलामी में चले जाओगे, दुश्मन तुम्हारे ऊपर राज्य करेंगे, तुम्हें गुलाम बना के असीरी में ले जाएंगे, सब कुछ लूट के ले जाएंगे, तहस नहस करेंगे, तुम्हारे जवानों को गुलाम बनाएंगे, तुम्हारी बहू बेटियों को उनको खज्जल ख्वार करेंगे। तो यहाँ पर लिखा है सो किंग सेंट जेहुदाया टू फेच द रोल ही टुक इट आउट ऑफ एलिशामा स्क्राइब the scribe's chamber and Jehudiah read it in the ear of the king in the ear of all the princes that stood beside the king now the king sat in the winter house in the ninth month and there was fire on the hearth burning। raja baitha hua hai, raja ke rajkumar aage baithe hue hain, sardi ke din hai, wahan aag jal rahi hai, raja aag sek raha hai। to kya hua jab wo pustak padhi jati hai, and it came to pass when jehudi read 3 or 4 leaves he cut it with the pen knife। राजा ने उस किताब को ले लिया, अभी 2-3 पन्ने पड़े थे, उसको कट फाड़ दिया चाकू से, एंड कास्ट इट इनटू द फायर दैट वाज ऑन द हर्थ, वो चूल्हे में जो आग जल रही थी उसमें फेंक दिया, अंटिल ऑल द रोल कंज्यूम्ड इन द फायर दैट वाज ऑन द हर्थ। वो पूरे के पूरी किताब जो यहोवा ने दी थी जर्मिया को, जर्मिया ने बोला और जिसे बारूक ने लिखा था, जिसके अंदर इसराइल पे जो सजा आ रही है, दंड आ रहा है, उसके विषय में लिखा था, लेकिन जिसके अंदर आशा भी थी कि तुम तौबा करोगे, क्षमा करोगे, पूरी रीति से प्रभु की ओर मुड़ोगे तो प्रभु तुम पे दया करेगा, लेकिन ये राजा घमंड से भरा है, गुरूर से भरा है, उसने किताब को छुरी से काटा और आग में फेंक दिया। तब सुने 27 वचन,
फिर से देन द वर्ड ऑफ द लॉर्ड केम टू जर्माया आफ्टर द किंग हैड बर्न द रोल एंड द वर्ड्स वर्ड्स विच बारूक रोट एट द माउथ ऑफ जर्माया सेइंग टेक दी अगेन अनदर रोल एंड राइट इन ऑल द फॉर्म ऑफ वर्ड्स दैट वर इन द फर्स्ट रोल विच यहोयाकीम द किंग ऑफ जूडा हैड बर्न प्रभु जर्मिया को कहता मैं फिर बोलने लगा हूं तेरे से फिर बारूक ने लिखा उस सारी किताब को दोबारा से प्रभु कहता है एंड दाउ शैल से टू यहोयाकीम द किंग ऑफ जूडा अब जाके बोल राजा से प्रभु यहोवा यूं कहता है दाउ हैज बर्न द रोल सेइंग व्हाई 29 वचन पढ़ रहा हूं दाउ हैज रिटन देयर इन द किंग ऑफ बेबीलोन शैल सर्टनली कम एंड डिस्ट्रॉय दिस लैंड एंड शैल कॉज टू सीज फ्रॉम देंस मैन एंड बीस्ट आएगा राजा तुम्हें गुलाम बना के ले जाएगा बाबुल से और वो ना तो जानवर को छोड़ेगा ना इंसान को छोड़ेगा सब कुछ समाप्त कर देगा देयर फॉर दस सेथ द लॉर्ड ऑफ यहोयाकीम किंग ऑफ जूडा दस सेथ The Lord, He shall have none to sit upon the throne of David. कहता है तेरे खानदान में से उसके बहुत से जवान बेटे हैं जो राजा बनना चाहते हैं जो राजा बनेंगे जो राजकुमार हैं यहोवा कहता है तेरे इस औलाद में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा And that body shall be cast out in the day to the heat and in the night to the forest. तुम्हारी जो देहें हैं वो फेंक दी जाएंगी जंगलों में उनके ऊपर सूर्य की धूप भी पड़ेगी और रात की ठंड भी पड़ेगी एंड आई विल पनिश हिम एंड हिज सीड एंड हिज सर्वेंट्स फॉर देयर इनिक्विटी मैं तेरे बीज को तुझे सजा दूंगा तेरे पाप अधर्म के कारण एंड आई विल ब्रिंग अपॉन देम एंड अपॉन द इनहेबिटेंट्स ऑफ जेरूसलम एंड अपॉन मेन ऑफ जूडा ऑल ईवल दैट आई प्रोनाउंस्ड अगेंस्ट देम बट दे हर्कन नॉट प्रभु कहता है अब तेरे कारण राजा के कारण सुन रहे आप मैंने आपको बताया था 29 नंबर नीति वचन से मैंने शुरू किया था प्रचार 29 प्रोवर्ब वर्स नंबर 2 जब दुष्ट लोग राज करते हैं तो धर्मी रोते हैं ये दुष्टों के राज करने से दुष्ट अगुए दुष्ट लीडर होंगे उनकी वजह से देश राष्ट्र चर्चें दुख उठाती हैं कलीसिया के अगुए बुरे होंगे प्रभु कहता है देन जर्माया टुक अनदर रोल गेव इट टू बारूक स्क्राइब सन ऑफ नेराया हु रोट देयर इन आउट ऑफ द माउथ ऑफ जर्माया द वर्ड्स ऑफ द बुक ऑफ यहोयाकीम king of Judah and had burned in the which had burned in the fire and there were added besides unto many more words kuch aur shabd prabhu yehova ne jode aur ye raja aise hi pakda gaya aur maar diya gaya aur uski aulad bhi maar di gayi aur pure ka pura israel gulami mein chala gaya hallelujah aaiye prabhu ki aur mude pure dil se प्रभु के चरणों में हलीमी से रहे प्रभु के वचन और प्रभु की आज्ञाओं में बने रहे प्रभु की विधियों को हुक्मों को न्यायों को दूसरों को सिखाएं प्रभु के सच्चे मार्गों की खोजी बने हालेलुया खुदावंद हम तेरे सच्चे कलाम से जुड़े रहें चिपके रहें तुझे खुदा हम हमेशा तंग फाटक में से घुसें और सकरे पथ पे चलें प्रभु हम क्रूस को उठा के अपने आप का इंतजार करें और तेरे लिए जिए अपनी देहों को पाप का औजार ना बनाए बल्कि अपने शरीरों को तेरी महिमा के लिए दिए दे खुदावन तेरी जगवेदी पे रोज चढ़ाए जीविता मन भाव का पवित्र बलिदान करके प्रभु ये वचन तेरे लोगों के दिल पे इंक होन के संग लिखना खुदावन ताकि तेरे लोगों के अंदर तेरे भय का आत्मा काम करे तेरा धन्यवाद तेरे नाम की महिमा हो प्रभु यीशु मसीह तू दयालु और कृपालु है जब लोग पापों से पश्चाताप करते हैं बदकारी से बुरे मार्गों से मुड़के तुझे ढूंढते हैं तो उन पर दया करता है खुदावर तेरी कृपा तेरे इन सभी लोगों के ऊपर हो मैंने तेरे हाथों में सौंपता हूँ यीशु मसीह के जलाली नाम में आमीन आमीन सबको जय मसीह